بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Fazal Qadir Khan Islamic Institute, Islamabad, Pakistan. ادارے کے قیام کا مقصد اللہ کی رضا کے لیے اس کورس کو سیکھنا اور آگے کسی اور کو سکھانا. حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان مبارک, درود پاک پڑھنا, درود پاک پڑھنے والے کو اور اس کی اولاد اور اولاد کی اولاد یعنی کئی پشتوں کو رنگ دیتا ہے. یعنی درود شریف کے انوار و فوائد اولاد در اولاد کئی پشتوں تک پہنچتے رہتے ہیں. اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں. فضل قادر خان اسلامک انسٹیٹیوٹ کا یوٹیوب چینل, جی میل ایڈریس, فیس بک پیج اینڈ واٹس ایپ نمبر. سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل فضل قادر خان اسلامک انسٹیٹیوٹ پاکستان. پری آن لائن ایڈوانس انگلش گرامر کورس بیچ 1, پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس. Tenses, lesson number 17, present indefinite tense. تو آج کا جو ہمارا لیسن ہے وہ present indefinite tense ہے. یہ چار ہم پڑھ چکے ہیں present کے. ابھی past کا نمبر ایک قسم ہماری شروع ہوگی, past indefinite tense. تو آپ لوگ یہ ورب ذرا پڑھ لیں, first form, second form, third form, اور یہ جو آخری دو ورب ہیں اپر پاس لکھ لیں. آگے پھر اس آپ سے جو ہے اس کے بارے میں ذرا پوچھا جائے گا. ایٹ ایٹ ایٹن اور ڈو ڈیڈ ڈن, یہ ذرا اپنے پاس لکھ لیں, پھر آگے ہم پڑھتے ہیں. تو پاسٹ انڈیفینیٹ ٹینس میں ہم دیکھتے ہیں کہ فرسٹ فارم ہے, سیکنڈ فارم ہے, تھرڈ فارم ہے, گو فرسٹ فارم, وینٹ سیکنڈ فارم, گون تھرڈ فارم. تو جو سیکنڈ فارم ہے تو یہاں پر ہم نے گڈ لگایا ہے, ٹھیک ہے, اپنے لیے سمجھنے کے لیے, آسانی کے لیے, تاکہ ہم یاد رہے. تو یہ واحد ایک قسم ہے 12 قسموں میں کہ جس میں صرف سیکنڈ فارم کا استعمال ہوتا ہے. باقی جو 11 قسمیں ہیں کہیں بھی اس کا سیکنڈ فارم کا استعمال نہیں ہے. تو یہ وہ پوائنٹ ہے, موٹی موٹی باتیں ہیں, چند باتیں ہیں کہ جن کو ہم یاد رکھیں گے تو ٹینس ہمیں بھولے گا نہیں اور ہمیشہ ہمیں انشاءاللہ یاد رہے گا. تو اس میں سے یہ پوائنٹ بھی ہے کہ سیکنڈ فارم صرف انڈیفینٹ ٹینس میں استعمال ہوتا ہے. جہاں کہیں اس کے جملے آئے تو آنکھیں بند کر کے ہم لگائیں گے سیکنڈ فارم. اچھا جی, تو اب انڈیفینیٹ ٹینس میں سبجیکٹ ہم دیکھتے ہیں کہ جو کام کرنے والے ہیں سبجیکٹ ہیں یہ کتنے ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے آسان بھی ہے کہ اس میں ایک ہی گروپ ہوتا ہے. ہیلپنگ ورب کے لحاظ سے اس میں ایک ہی گروپ ہوتا ہے, یعنی اس میں ایسی کوئی وہ ہے نہیں, ہیلپنگ ورب کی بات ہے نہیں کہ اس میں ہم از ایم آر واز ور یا ہیو ہیز کا استعمال کرتے ہیں تو گروپ دو یا تین ہو جاتے ہیں. اس میں اونلی ون گروپ, ہی کے ساتھ, شی کے ساتھ, نیم کے ساتھ, اٹ کے ساتھ, علیحدہ ہمارا الگ گروپ بنتا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ جو چار ہوتے ہی, شی, نیم, اٹ, اور یہاں پر جو ہے نا ہی, شی, نیم, اٹ, آئی, یو, وی, سب جتنے بھی سبجیکٹ ہیں, ٹھیک ہے نا, تو تمام جو سبجیکٹ ہے سب کا ایک ہی گروپ ہے. بس آگے ہم اس کو مزید وضاحت سے پڑھتے ہیں کہ ایک گروپ میں سارے سبجیکٹ کے جملے ہم کیسے بناتے ہیں. تو بالکل آسان ہے. تو پاس اینڈ ڈفرینٹ ٹینس کا یہاں سے باقاعدہ آغاز ہوتا ہے, فارمولا ہے, فارمولے سے ٹینس شروع ہوتا ہے, اس کی قسم شروع ہوتی ہے. سبجیکٹ ہیں اور پلس سیکنڈ فارم آف ورب ہے, پرنسپل ورب ہے, ایکشن ورب ہے, پلس آبجیکٹ ہے. یہ ایک
जो लाइन है ना हर टेंस में, किस्म में, ठीक है, 12 किस्में हैं, तो 12 लाइनें जो हैं अगर हमें याद हो जाएं, ठीक है, ये भी वो एक पॉइंट है कि अगर ये या हमें याद रहें तो टेंस हमें कभी नहीं भूलेगा, कभी नहीं भूलेगा। सब्जेक्ट लगाए, सेकंड फॉर्म लगाए और ऑब्जेक्ट लगाए, जुमला हमारा बन जाएगा। दिस इज द ओनली काइंड ऑफ टेंसेज वेयर वी यूज सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब। ये हमने भी डिस्कस कर लिया, ये वाहिद टेंस है इंडेफिनेट जिसमें हम सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, बाकी 11 किस्मों में कहीं इस्तेमाल नहीं करते हैं। ये जो इंडेफिनेट टेंस है इन जुमलों के आखिर में ये आता है, अलिफ और या, और या, ठीक है। मसलन वो स्कूल गया तो आखिर में अलिफ आ गया, वो गई हम गए, ठीक है, वो स्कूल गए हम स्कूल गए, उसने सेब खाया, ही एट ईट एट ईटन, ये लिखा है हमने अपने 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 पास लिखे ना, ईट एट ईटन, सेकंड फॉर्म क्या है, एट है, ही एट सब्जेक्ट है और फिर सेकंड फॉर्म है और फिर ऑब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट हमारा ही, सेकंड फॉर्म ईट से एट और फिर ऑब्जेक्ट तो एप्पल, उसने सेब खाया, ही एट एप्पल। आगे इसमें जो हम 3 किस्म के जुमले बनाते हैं, पॉजिटिव या एफर्मेटिव जुमले, मुस्बत जुमले, नेगेटिव जुमले, नफी नहीं के जुमले, नॉट वाले जुमले, इंट्रोगेटिव और सवालिया जुमले। तो सिंपल जुमले जिसमें हम बनाते हैं मुस्बत, वही सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, मैंने सेब खाया, आई एट एप्पल, ठीक है, अंडरलाइन किया है एट, सेकेंड फॉर्म है, मैंने सेब नहीं खाया तो आई डिड, नेगेटिव के लिए डिड, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हमने डू इस्तेमाल किया था, ठीक है, अभी आपने अपने पास लिखा है ना डू, तो डू की सेकंड फॉर्म क्या है, लिखा है आपने अपने पास डेढ़ सौ डिड, तो यहाँ पर देखें सेकंड फॉर्म में फॉर्मूले के मुताबिक हम क्या इस्तेमाल करेंगे, सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करेंगे हेल्पिंग वर्ब की भी, ठीक है। अब हेल्पिंग वर्ब शुरू में हमने लगाने, तो जो हेल्पिंग वर्ब है या प्रिंसिपल वर्ब है, जब शुरू में जो वर्ब आएगा तो उसको हम चेंज करेंगे सेकंड फॉर्म में, सब्जेक्ट के साथ सेकंड फॉर्म है, फिर नॉट का नॉट ही आएगा, ठीक है। अब उसूल ये है ग्रामर का, एक उसूल है, वो एक ही उसूल है, हमें इंशाल्लाह याद रहेगा आपको, क्योंकि बहुत ज़्यादा है नहीं कि इंसान को कन्फ्यूजन, एक ही उसूल है, वो सिंपल है कि एक जुमले में 2 किस्म के चेंजेस हम एट अ टाइम नहीं कर सकते। यहाँ सेकंड फॉर्म है तो यहाँ दोबारा सेकंड फॉर्म नहीं लगा सकता, हम क्या उसूल क्या है कि फर्स्ट के सब्जेक्ट के साथ हम क्या लगाएंगे, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब के तो खिलाफ होगी, जो फार्मूले के तो खिलाफ होगी बात, तो फार्मूले के खिलाफ इसलिए नहीं कहते, फार्मूला तो यहाँ अप्लाई हो गया, डू से डिड हो गया, ठीक है, डू से डिड हो गया नेगेटिव के लिए, अगर नेगेटिव न हो तो फिर तो हम फार्मूले के मुताबिक ठीक जाने, फर्स्ट सब्जेक्ट है, सेकेंड फॉर्म है और एप्पल है, ठीक है, ऑब्जेक्ट है। तो अब डिड नॉट आ गया, तो अब एक उसूल तो ये है कि हमने फार्मूले के मुताबिक सब्जेक्ट के बाद सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब लगाना है। अब दूसरा उसूल ये है कि अब एक दफ़ा हमने सेकेंड फॉर्म लगाया तो 2 सेकेंड फॉर्म फिर हम नहीं लगा सकते हैं, 3 सेकेंड फॉर्म नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि वो जो सेकेंड फॉर्म है वो वापस जो है ना, दैट विल बी कन्वर्टेड इंटू एंड चेंज इंटू फर्स्ट फॉर्म अगेन, तो दोबारा जो है ना वो वापस फर्स्ट फॉर्म में चेंज हो जाएगा। तो ये आपने लिखा था ना ईट एट और ईटन थर्ड फॉर्म, तो ये एट था, अब वापस फर्स्ट फॉर्म में डिट की वजह से चेंज हो जाएगा, क्योंकि एक जुमले में भी 2 सेकंड फॉर्म नहीं आ सकते। जैसे आप एक जूते में, एक पाँव में 2 जूते नहीं डाल सकते, तो सेंटेंस की मिसाल एक पाँव की तरह है, एक पाँव की तरह, ठीक है, फुल स्टॉप है ना, फुल स्टॉप के बाद दूसरा जुमला शुरू होगा, तो फुल स्टॉप तक तो एक ही जुमला है, तो ये एक ही पाँव है, ये दूसरा पाँव है, ठीक है। तो अब एक पाँव में 2 जूते कोई डाल सकता है, पहन सकता है, नहीं पहन सकता, ठीक है, तो एट अ टाइम एक पाँव में एक ही जूता आएगा, तो एक ही सेकेंड फॉर्म लगाएंगे, या ये निकाल लें, ठीक है ना, और ये लगाएं, तो अब यहाँ पर देखें ये डिड नहीं है, तो हमने फिर इसको एड कर दिया, तो एट अ टाइम जो है ना एक किस्म की जन जुमले में कर सकते हैं। इसी तरीके से क्या मैंने सेब खाया, तो अब क्या के लिए जो है ना वही डिड है, जैसे डू है, हैज है, अभी तक हमने पढ़े हैं,
पिछले टेंसेज में इज एम आर था, उसको हम शुरू में हेल्पिंग वर्ब को लाते थे, ठीक है ना। इस तरह डू था, डस था, इज एम आर था, हैज था, हैव था, हैज बीन है, बीन था, तो वो शुरू में हम लेकर आते थे। इस तरह यहाँ पर डिड है, तो डिड को हम शुरू में जो भी हेल्पिंग वर्ब हम इस्तेमाल करेंगे किसी टेंस में, उसको जो है ना नॉट में जो आएगा उसी को हम बाहर लेकर आएंगे, उससे हम इंट्रोगेटिव जुमला बनाएंगे, ठीक। तो ये जो है ना ये किस्म का हमारे पास मेटीरियल है, ठीक है, और इससे हमने अगली चीज बनाते हैं। तो डिड शुरू में आ गया, उसूल के मुताबिक इस डी को ये स्मॉल है यहाँ पर शुरू में है तो कैपिटल हो जाएगा, और आई जो है वो तो बादशाह सलामत है ना, वो जहाँ भी होगा तो कैपिटल ही होगा, उसको चेंज नहीं करना। तो डिड आई ईट एप्पल, तो वापस जो है ना जिस तरह यहाँ पर डिड आ गया तो फर्स्ट फॉर्म हो गई, यहाँ पर भी डिड आ गया तो वापस फर्स्ट फॉर्म करेंगे, डिड आई ईट एप्पल और क्वेश्चन मार्क। जी कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन है तो पूछ सकते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। जो लेसन थोड़ा लंबा है, जहाँ भी हो अपने पास नोट करें, सवाल किसी भी टाइम आप पूछ सकते हैं, बिल्कुल खुली इजाजत है। अच्छा, हमने कहा मैंने सेब खाया, आई एट एप्पल, सिंपल सा जुमला है। अब इसमें हम जो है ना कल का लफ्ज, चूंकि पास्ट है ना, पास्ट क्या है, गुजरा हुआ जमाना, जो जो माजी बईद भी हो सकते हैं, माजी करीब भी हो सकता है, ठीक है। तो आई एट एप्पल येस्टरडे, पिछले कल मैंने खाया, मैंने कल सेब खाया। आई एट एप्पल लास्ट नाइट, मैंने कल रात को सेब खाया। तो रात को सेब खाया, कल सेब खाया, दोनों किस्म का वक्त इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वी वेंट टू लाहौर लास्ट ईयर, पिछले साल गए, तो बहुत दूर, अब पूरे साल का आपने वो बता दिया, टाइम बता दिया इसमें। तो करीब का टाइम भी हम लगा सकते हैं, यस्टरडे का, लास्ट नाइट का, और दूर का टाइम भी आप बता सकते हैं, ठीक है, कि पिछले साल, 2 साल पहले, 1000 साल पहले, वगैरह वगैरह। तो टाइम जो है अगर इंडिफिनिट टेंस में आप इस्तेमाल करें तो कोई भी टाइम, इस करीब और दूर का कोई भी टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम का उसूल जो है ना 12 की 12 किस्मों में, पूरी इंग्लिश में टाइम का उसूल है कि टाइम लगाना कहाँ पर है, ठीक है। तो ये एडवर्ब ऑफ टाइम है ना, एडवर्ब में हमने पढ़ा था। तो टाइम जो है या तो जुमले के शुरू में आप करेंगे, यस्टरडे आई एट एप्पल, ठीक है, लेकिन बाहर वो बहुत कॉमन नहीं है, बहुत कम उसका इस्तेमाल है। उसका जो कॉमन इस्तेमाल है टाइम को, जुमले के बिल्कुल आखिर में आप इस्तेमाल करेंगे, चाहे आपका जुमला यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक खत्म हो जाए, लेकिन टाइम आपने आखिर में लगाना है, ठीक है, ये कॉमन रूल है। अच्छा जी, तो ये क्लियर हो गई बात, कोई क्वेश्चन तो नहीं है उसमें। अच्छा, दूसरा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में एक हम देखते हैं, पास्ट रिपीटेड टेंस उसको कहते हैं। ये नाम बहुत ज्यादा मशहूर नहीं है, पास्ट रिपीटेड टेंस ये मशहूर नाम नहीं है, लेकिन लिख इसलिए लिए कि कभी बाज़ औक़ात आपके सामने आ जाए कि पास्ट रिपीटेड टेंस, तो आप कहेंगे क्या होता है। तो ये नाम हो या ना हो, लेकिन ये यूज्ड टू के जुमले जो हैं वो इंडिफिनिट टेंस में हम बनाते हैं यूज टू का इस्तेमाल, ठीक है। तो यूज ऑफ यूज टू, यूज ऑफ इस्तेमाल, यूज टू का इस्तेमाल इंडिफिनिट टेंस में, यूज टू का इस्तेमाल जो है ना, इसका मतलब है किया करते थे, ठीक है। अच्छा, पहले हम देखते हैं, यूज फर्स्ट फॉर्म है, यूज्ड सेकंड फॉर्म है, यूज्ड थर्ड फॉर्म है। सेकंड थर्ड फॉर्म स्पेलिंग और बोलना इसका एक जैसा है, लहजे एक जैसा, प्रोनाउंसिएशन एक जैसी। यूज, यूज्ड, यूज्ड, ईट, एट, ईटन, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म। सब्जेक्ट है इसका, फॉर्मूला क्या है कि सब्जेक्ट लगाएंगे, फिर प्लस यूज टू लगाएंगे, प्लस फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। देखिए, यूज फर्स्ट फॉर्म है, यूज सेकंड फॉर्म है, तो ऑलरेडी यूज आ गया, और इसके साथ टू लगाएंगे, इन्फिनेटिव टू की तरह, ठीक है ना, जैसे इन्फिनेटिव था उसके साथ हम टू लगाते थे, इस तरह यूज टू। और फिर जब यूज सेकंड फॉर्म हो गया, तो अभी हमने पढ़ा है कि हम एक जुमले में दो किस्म की चेंज जो है ना, एक जुमले एक किस्म की चेंज कर सकते हैं, डबल चेंज नहीं कर सकते। एक दफा फर्स्ट सेकंड फॉर्म आ गया तो दोबारा फिर हम क्या करेंगे, इंडेफिनेट टेंस यही है, उसमें हमने क्या कहा कि सब्जेक्ट के बाद हम सेकेंड फॉर्म लगाएंगे, तो सेकेंड फॉर्म एक दफा लग गया, अब वापस फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे इसमें यूज टू की वजह से, और फिर ऑब्जेक्ट लगाएंगे। तो मैं सिर्फ खाया करता था, आई यूज टू ईट एप्पल, तो यूज टू है क्या, एक इस तरह जुमला है कि आपने कहा कि जी मैंने सेब खाया, ठीक है, कल मैंने सेब खाया, कल रात मैंने सेब खाया, पिछले साल मेला हो गया, तो एक काम आपने एक दफा किया माजी में, और एक ऐसा काम जो आप जो है ना बार बार करते थे, यानी यूज टू क्या है, यूज टू किस लिए है, ठीक है।
माजी में कोई ऐसा काम या कोई ऐसी आदत, कोई रस्म और रिवाज वगैरह जो हम बार बार किया करते थे, हम या कोई भी बार बार किया करता था, कोई कौम, कोई नस्ल, कोई मुल्क, ठीक है, करते थे, उसके लिए दर्ज ज़ेल तरीके से हम जुमले बनाएंगे। मसलन, इस्लाम से पहले लोग अपनी बेटियों को जिंदा दफन किया करते थे, तो किया करते थे। अब ये क्या था? कोई काम था, कोई उनकी आदत थी, कोई रस्म रिवाज था, कुछ भी था जो वो लोग क्या करते थे, बार बार किया करते थे। लोग पैदल सफर किया करते थे, अब पुराने जमाने में ट्रांसपोर्ट इतनी नहीं थी, तो क्या करते थे, ये काम था, ठीक है, रस्म रवाज था या आदत थी या काम था जो लोग बार बार किया करते थे। वो बचपन में नहर में नहाया करता था, ठीक है, तो अब बचपन में जो है नहर में नहाया करता था, अब उसकी आदत थी, ठीक है। राय साहब, शिनकारवी नहर है? नहीं है? अच्छा, फिर आपके बारे में नहीं है मेरे ख्याल में। है सर, हाँ, है सर अच्छा, जी, है मैंने जी। कहा फिर ये जुमला बिलाल साहब पर फिट कर लेंगे, चलो है तो बस सही है आप। अच्छा, लोग सर मामूली मामूली बात पर कई साल लड़ाई किया करते थे। तो इस्लाम से पहले जो अरब के उसमें बारे में पढ़ा, ठीक है, कि वो लोग मामूली बात पर कई साल लड़ाई किया करते थे। अब एक रिवाज थे, एक रस्म थी ऐसी बस। तो अच्छा, लोग लालटेन इस्तेमाल किया करते थे। अब एक जमाना था कि लाइट नहीं थी, बिजली नहीं थी, तो लोग पुराने जमाने में लालटेन, चराग और मशाल वगैरह ये चीजें इस्तेमाल किया करते थे। हम कॉलेज में मैच खेला करते थे, ठीक है। तो ये कोई जो है ना आदत थी, कोई काम था जो हम बहुत बचपन में या कॉलेज में कभी हम किया करते थे। तो ये जो है ना, ये सब रिपीटेड एक काम, असल में इसका ताल्लुक रिपीटेड के साथ है, ठीक है। एक दफा आपने सेब खाया तो बस बात खत्म हो गई। और आप कहते कि मैं सेब खाया करता था, मैच खेला करता था, ठीक है ना, वो बेटियों को जिंदा दफन किया करते थे, पैदल सफर किया करते थे, ठीक है, लालटेन इस्तेमाल किया करते थे, वो लाहौर से सोडा मंगवाया करता था, ठीक है, वो बहुत ज्यादा चाय पिया करती थी, वो बहुत ज्यादा बहस किया करता था, तो कोई आदत थी, कुछ था। तो इस तरह के जुमले के लिए फिर हम ये नहीं कह सकते कि हम उसको सेकंड फॉर्म में फिट करके इंडिफिनिट टेंस का, ये है तो इंडिफिनिट टेंस का जुमला, ठीक है। तो उसके उर्दू के जुमले में इसके उर्दू के जुमले में थोड़ा सा फर्क है, बाकी तो वही अलिफ और या के हिसाब से तो ये ठीक है। लेकिन फार्मूला जो है ना, जब रिपीटेड इस तरह कोई काम आ जाए, बार बार किया जाने वाला, रिपीट का मतलब बार बार दोहराए जाने वाला, तो फिर वो जो जुमले अगर आप ट्रांसलेट करें या आप लैंग्वेज में आप जुबानी बोलें, ठीक है ना, तो फिर आप यूज टू का इस्तेमाल करेंगे और उसके साथ फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे। अच्छा जी, अब थोड़े से हम इसके जो है जुमले देखते, पॉजिटिव कैसे बनाएंगे, नेगेटिव कैसे बनाएंगे और इंट्रोगेटिव कैसे बनाएंगे। तो अ यूज्ड टू सेकंड फॉर्म हो गया व्हाइट कलर में, फिर वापस फर्स्ट फॉर्म, मैं सेब खाया करता था, मैं सेब नहीं खाया करता था, क्या मैं सेब खाया करता था, तो आई यूज्ड टू ईट एप्पल, और इंडेफिनिट टेंस है तो डिड नॉट इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, तो वापस यूज्ड से क्या हो जाएगा, यूज हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, इसमें अब कंफ्यूज थोड़ा सा नहीं होना, बात सिंपल है, सही है ना, वहां ईट था, यहाँ यूज है, ठीक है, यूज्ड टू का जुमला है और ये टू इसके साथ आएगा, ठीक है ना, यहाँ यूज टू, क्योंकि ये इन्फिनेटिव टू की तरह जो का जुमला है, ठीक है ना, यूज टू, ये दोनों अल्फाज इकट्ठे आएंगे, आई यूज टू ईट एप्पल, मैं एप्पल खाया करता था, आई डिड नॉट यूज टू ईट एप्पल, डिड आई यूज टू ईट एप्पल, क्या मैं सेब खाया करता था, ठीक है, मैं, अब ये जुमला देखे, मैं 2017 में ये पेन इस्तेमाल किया करता था, इस्तेमाल के लिए भी यूज है और किया करता था के लिए भी यूज है, ठीक है, तो इसके लिए यूज टू होगा और इसके लिए सिर्फ यूज होगा, ये ईट की तरह जो है ना एक वर्ब है इस्तेमाल, तो इसमें कंफ्यूज आपने नहीं होना। आई यूज्ड टू यूज, मैं इस्तेमाल किया करता था दिस पेन इन 2017, हम फुटबॉल स्कूल में फुटबॉल खेला करते थे, वी यूज्ड टू प्ले फुटबॉल इन स्कूल, पीपल यूज्ड टू स्लीप, लोग सोए करते थे रूफ छतों पर समर गर्मी में, वी यूज टू गो टू आवर विलेज इन समर हॉलीडेज, गर्मी की छुट्टियों में हम अपने गांव जाया करते थे, हैड टू, हैव टू आपने पढ़ा था इंडिफिनिट टेंस में, आई हैव टू गो, मुझे जाना पड़ता है, ठीक है, उसे जाना पड़ता है, हैव टू, हैज टू, तो ये देखें इसको भी जरा यूज टू की तरह देखें कि फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म क्या है, फर्स्ट फॉर्म हैज टू और हैव टू हैज टू ही शी नेम इट के लिए इस्तेमाल होता था इंडिफिनिट टेंस में, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में, और हैव टू ही शी नेम इट के लिए हैज टू, और बाकी जितने सब के लिए हैव टू, प्रेजेंट में, ठीक है ना,
वो चाहे प्रेजेंट इंडेफिनिट था या परफेक्ट था, जो भी था। अच्छा, तो इस हैज टू हैव टू दोनों की इकट्ठी जो है ना, सेकंड फॉर्म हैड टू है और थर्ड फॉर्म हैड टू है। तो अब हैज टू के जुमले तो हम इंडेफिनिट में बना चुके थे, ठीक है ना। अब ये जो है ना, जिस तरह डू डिड में चेंज हो गए, यहाँ पर हैव टू हैज टू दोनों हैड टू में चेंज हो गए। तो वहाँ हम कहते थे कि ही हैज टू गो, आई हैव टू गो, ही हैज टू गो, आई हैव टू गो। प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, जाना पड़ता था, खाना पड़ता था, के लिए हैज हैव दो इस्तेमाल होते थे सब्जेक्ट के एतबार से। यहाँ हमने कहा ना कि एक ही ग्रुप है सब्जेक्ट का, ठीक है। तो आई हो या ही हो या शी हो, तो इसमें हैव और हैव का फर्क नहीं है, बस सबके लिए हैड टू लगाना है, सिंपल सी बात है। हैड टू इज यूज इन पास्ट इंडेफिनिट टेंस टू एक्सप्रेस नेसेसिटी, जाहिर करने के लिए जरूरत या मजबूरी जो कि मौजूद थी पिछले जमाने में, ठीक है ना। पिछले जमाने में कोई आपकी मजबूरी मौजूद थी, काम आपको लाजमी करना पड़ता था, तो उसके लिए आप ये जाहिर ये जुमले आप बनाएंगे। पॉजिटिव, नेगेटिव, इंट्रागेटिव। मुझे सिर्फ खाना पड़ता था, अब क्या करता, अम्मी कहती थी खाओ, ठीक है, घर में कहते थे खाओ, या कहीं डॉक्टर कहता था खाओ, तो एक काम मुझे करना पड़ता था। आई हैड टू ईट एप्पल, आई एट सेकेंड एप्पल, मैंने सेब खाया। आई हैड टू एट एप्पल, आई हैड टू ईट। अब यही भी देखें, हैड टू है यूज टू की तरह, सेकंड फॉर्म है, ठीक है। तो सेकंड फॉर्म एक आ गया यूज टू की तरह, डिड की तरह, तो वापस हम किस में कन्वर्ट करेंगे, फर्स्ट फॉर्म में करेंगे, ठीक है। तो ईट, आई हैड टू ईट एप्पल, आई डिड नॉट, नेगेटिव, डिड नॉट हैव टू ईट एप्पल। तो डिड आ गया, डू की जगह डिड आ गया, तो फिर वापस जो है ना, ये हेड किस में चेंज हो जाएगा, है में चेंज हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, डिड आई हैव टू ईट एप्पल, क्या मुझे सेब खाना पड़ता था, इस तरीके से पॉजिटिव। दूसरा, आई हैड टू गेट अप एट 5 AM, मुझे 5 बजे उठना पड़ता था। आई डिड नॉट हैव टू, डिड आई हैव टू गेट अप एट 5 AM, क्लियर। अच्छा, फिर दूसरा जो है पास्ट इंडेफिनिट में, कैन, कुड, कुड, यस, फर्स्ट फॉर्म है कैड, कैन, कुड सेकंड फॉर्म है, कुड थर्ड फॉर्म है, सकता। इंडिफिनिट टेंस में हम पढ़ता ना कि मैं सेब खा सकता हूँ, ठीक है, प्रेजेंट में हम पढ़ते थे, मैं सकता हूँ, एक काम आप कर सकते हैं, ठीक है। तो उर्दू में लिखने वाले ऐसे जुमले जो है ना, पिछले हफ्ते, ठीक है, मैं पिछले हफ्ते आपको मुतला कर सका, आपको इतला में दे सकता था, मैं दे सका पिछले हफ्ते। तो पिछले हफ्ते से हम अंदाज़ा लगाएंगे कि माजी के जुमले हैं। इसके अलावा लफ्ज़ सका से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये लफ्ज़ सका भी अलिफ पर ख़त्म होता है, यानी अलिफ ये पर सका, सकी, सके, ये पर ख़त्म हो, तो ये इंडिफरेंट टेंस का जुमला है। कोई इस तरह का जुमला आपके सामने आ जाए और आप अचानक कोई आपसे कहे किसको आप ट्रांसलेट करें, तो सबसे पहले तो आप ट्रांसलेट करने के लिए जाहिर यही टूल इस्तेमाल करेंगे कि यार ये टेंस कौन सा है, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। फिर अगर पहचान लिए कि पास्ट है, ठीक है, तो पास्ट में फिर इंडिफिनिट है, कंटिन्यूज है, परफेक्ट है, कौन सा है, तो उसके फॉर्मूले के मुताबिक फिर आप इस्तेमाल करेंगे। तो आई कुड, ठीक है, पास्ट की वजह से सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करेंगे, इन्फॉर्मड की वजह से इन्फॉर्म इस्तेमाल, वापस फर्स्ट फॉर्म में चेंज होगा, ठीक है। आई कुड इन्फॉर्म यू लास्ट वीक, आई कुड नॉट इन्फॉर्म यू लास्ट वीक, कुड आई इन्फॉर्म यू लास्ट वीक। तो ये वही इन्फॉर्मड, इन्फॉर्म में फर्स्ट फॉर्म में चेंज होगा कुड की वजह से, क्योंकि कुड जो है ना सेकेंड फॉर्म है और कैन फर्स्ट फॉर्म है, तो ये प्रेजेंट में इस्तेमाल होता है और ये पास्ट में इस्तेमाल होता है। तो आई कुड इन्फॉर्म यू लास्ट वीक। अच्छा जी, फिर इसमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन भी हम बना सकते हैं, वेयर डिड ही लिव, जो कुछ हमने अभी तक पढ़ा ना उसी को डब्ल्यू एच में चेंज करें, ठीक है ना। वी वॉन द मैच, हु वॉन द मैच, कौन मैच जीता, वाई डिड यू गो। अब देखें, सेकेंड फॉर्म आना चाहिए, वेंट आना चाहिए, तो डिड आ गया। तो अगर डिड है तो फिर आप फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे, अगर डिड की जरूरत नहीं है, हु वॉन द मैच, अब यहाँ डिड की जरूरत नहीं है, ठीक है, कौन मैच जीता, तो वही सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करेंगे। या 100 का इस्तेमाल जरूरी है तो वापस फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है। व्हेन डिड शी गो, हु टोल्ड यू अबाउट द क्लास, किसने आपको क्लास के बारे में टोल्ड, ठीक है, सेकंड फॉर्म। विच बुक डिड यू लाइक, डिड आ गया तो वापस फर्स्ट फॉर्म। हाउ डिड यू इन्फॉर्म हिम, कैसे आपने इसको इतला दी। तो ये सारे जो है ना डब्ल्यू एच क्वेश्चन है,
डब्ल्यू जो कि डब्ल्यू एच से सारे देखें, डब्ल्यू एच डब्ल्यू एच से शुरू होते हैं, और ये हब जो है ना ये भी डब्ल्यू एच का ही ग्रुप है। यूज ऑफ इन्फिनिटिव, दो वर्ब, लिव भी एक वर्ब है और वांट भी एक वर्ब है, तो एक जुमले में हमने कहा कि एक जुमले में दो वर्ब तो नहीं आ सकते, उसूल नहीं है, एक पाँव में दो जूते नहीं आ सकते, ठीक है ना। तो इस तरह एक जुमले में दो वर्ब भी नहीं आ सकते तो इन्फिनिटिव होगा, ठीक है। तो फिर जो है ना ये एक वर्ब ही जो है ना जुमले का वर्ब तस्वर किया जाएगा और उसको जो है ना इन्फिनिटिव वर्ब तस्वर किया जाएगा, ठीक है। तो फिर ये जुमले का वर्ब के लिहाज से हिस्सा नहीं है, ठीक है। इन्फिनिटिव वर्ब हमने पढ़ा था ना, ये इन्फिनिटिव वर्ब है, मेन वर्ब फिर ये है। ही वॉन्टेड, वो चाहता था, टू लिव इन पेशावर। अब देखें टू लिव, ये चाहे प्रेजेंट हो पास्ट हो कुछ भी हो, तो टू के साथ जब आएगा लिव तो ये फर्स्ट फॉर्म ही होगा। अब टेंस इंडिफिनिट है, उसूल क्या है कि पास्ट होना चाहिए, ठीक है ना, लेकिन ये फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होगा, चाहे प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो। और इसका जो है ना फिर हम कैसे लगाएंगे लिव, कैसे अंदाजा लगाएंगे, टू टेक ईट, अब ये फर्स्ट फॉर्म है तो हमें कैसे पता लगेगा कि ये जो है ना पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, ठीक है। तो उसके लिए जो हमारा मेन वर्ब जो शुरू में है ना, सब्जेक्ट प्लस सेकंड फॉर्म, इसको देखना पड़ेगा। ये डिड से पता चलेगा, वांटेड से पता चलेगा, डिड नॉट से पता चलेगा, डिड नॉट वांट हो जाएगा, डिड के बाद फिर ये वांट हो गया, तो इनसे हम अंदाजा लगाएंगे कि ये प्रेजेंट है, इंडेफिनेट है, कंटिन्यूज है, आईएनजी लगा हुआ, क्या लगा हुआ है, ठीक है। तो इससे हमें पता नहीं चलता। तो ही डिड नॉट वॉन्ट टू लिव इन पिशावर, डिड ही वॉन्ट टू लिव इन पिशावर, ही वेंट होम, वो घर गया, सेकेंड फॉर्म, टू टेक रेस्ट, दूसरा फॉर्म आ गया, घर जाना एक काम है और रेस्ट करना, सॉरी टू टेक लंच, लंच करना खाना एक काम है, दो काम एक जुमले में आ गए टू इन्फिनिटिव की मदद से। तो कभी कभी ऐसे जुमले आपको बनाने पड़ जाते हैं कि जिसमें आप दो कामों का जिक्र करते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से फिर आप बजाय इसके कि आप ही वॉन्टेड टू ही वॉन्टेड टू लिव इन पिशावर, तो अब वॉन्ट टू लिव इन पिशावर जो है ना ये इस तरह का जुमला फिर आप बना सकते हैं। अच्छा जी, ही लाइक्ड टू ईट मैंगो, ठीक है, ये एक वर्ब है और ये भी टू टू इन्फिनिटिव वर्ब है। द डॉक्टर एडवाइज्ड हिम, डॉक्टर ने उसको मशवरा दिया, टू टेक सम रेस्ट, के कुछ आराम कर ले, टू टेक इन्फिनिटिव। अच्छा जी, नेवर का इस्तेमाल इंडिफिनिट टेंस में, तो देखें नेगेटिव के लिए आई वेंट होम, ठीक, आई वेंट टू स्कूल, और नेगेटिव आई डिड नॉट गो टू स्कूल। और नेवर का जो नेगेटिव है तो आई नेवर वेंट टू स्कूल, मैं कभी भी स्कूल नहीं गया, तो देखें ये वही वेंट आएगा, सेकंड फॉर्म ही आएगा। तो नेवर की वजह से यानी डिड की वजह से तो ये फर्स्ट में चेंज होगा, नेवर की वजह से फर्स्ट में चेंज नहीं होगा, सेकंड का सेकंड ही रहेगा, ये टाइम ज़रा कम है, सारे जुमले इसी तरीके से, ठीक है। आप लोग पढ़ लें, कोई कन्फ्यूजन को पूछ लें। फिर ये असाइनमेंट है, ठीक है ना, इसको आप लोग कंप्लीट कर लें, और ये एक असाइनमेंट है इसको भी देख लें कि आई सा लाहौर, पास्ट इंडिफिनिट टेंस में हम कितनी ज़्यादा अंग्रेजी बोल और लिख सकते हैं। आई वेंट टू लाहौर लास्ट ईयर, मैं पिछले साल लाहौर गया, इंडिफिनिट टेंस। वी सा मीनारे पाकिस्तान, ने मीनारे पाकिस्तान देखा, सेकंड फॉर्म। आई टुक, मैंने पिया कप ऑफ टी, वहाँ चाय पिया, डेज कंप्लीटेड, इसको कंप्लीट कर, राइट 10 लाइन्स। ये आपका एक असाइनमेंट नंबर 2 है कि आप जो है इसको कंप्लीट कर, वोकेबलरी ये जो है ना आप इसको कंप्लीट करें लाहौर के बारे में, मैं लाहौर गया, लाहौर की आपने सैर की, तो 10 जुमले जो है आप बनाएं, 10 जुमले। और उसके लिए जो है ना मतलब मैं लाहौर गया, मैंने वहाँ एक कप चाय पी, उसके बाद आपने क्या किया, तो यहाँ पर देखिए वो केबल आपके पास है कि मैं गया, मैंने खरीदा, मैंने सेल की, मैंने देखा, मैंने खाया, गॉट एब्लूशन, वजू किया, सारे वोकेबुलरी है। इसकी मदद से आप छोटा सा जो है ना 10 लाइन का मजमून लिखें इंडिफरेंट टेंस में, और वो फिर आप भेजें मुझे, चेक कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। फरक आप खान, जजाकुम अल्लाह खैर।